दो दिन गाड़ी घूमती रही, कड़िया सुनाई करी, हम जब बड़ा गए और अरदास करेंगी रामपाल महाराज जी की, हमारी जोड़ा सुनाई होगी, हमारी मंजूर होगी। ये पंचायत के आदमी थे, हम संत राम महाराज जी माना। तो फिर आज से पहला कोई संत रामपाल महाराज जी सा कोई संत आया ना? कोई संत नहीं आए, इतने संत बन रहे थे। हम देश की अच्छी गाँव है, मतलब को फलाना राम मेरे से और से हम तो बढ़िया भी लग गया और जन सेवा करना रहे, हम तो ये लग गया बहुत बढ़िया। संत रामपाल महाराज आपके